हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं अपने हीरो प्लेजर के इंजन ऑयल को चेंज करूंगा। तो उससे पहले मैं इसके इंजन को फ्लश करूंगा, क्योंकि मेरे इंजन फ्लश करने के दो कारण हैं। एक तो जो मैं पहले इंजन ऑयल यूज़ करता था वो 20 वाट 40 था, तो अभी जो मैं चेंज करूंगा वो 10 वाट 30 है। तो यहाँ ग्रेड चेंज हो रहा है। और दूसरा ये है कि मेरी स्कूटी अप्रॉक्स 40,000 चल चुकी है और इस बीच ज़्यादा यूज़ नहीं हो पाया स्कूटी का। काफ़ी टाइम वैसे ही लगा रहता था घर पे ही। इंजन फ्लश को अननेसेसरी यूज़ नहीं करना चाहिए। मतलब आप जब भी मोबिल चेंज कर रहे हैं तो इसको यूज़ करें, ऐसा नहीं होता है। क्योंकि अगर ऐसा आप करेंगे तो आपके जो ऑयल सील है उसमें दिक्कत आ जाएगी, तो ऑयल लीकेज की प्रॉब्लम आ सकती है। इसको आप तभी यूज़ करें जब आप या तो आप अपने इंजन ऑयल का ग्रेड चेंज कर रहे हो, या आपकी बाइक कम चलती है, मतलब महीने 2 महीने से रखी रहती है बाइक, या तो कम से कम 40 to 45,000 चली हो बाइक। और इसको फ्लश करने के लिए मैं 3M इंजन ऑयल फ्लश यूज करूंगा। ये आप किसी भी 4 स्ट्रोक 2 व्हीलर में इसको यूज कर सकते हैं। इंजन ऑयल फ्लश इंजन में जितने भी स्लज या कार्बन होते हैं उसको ये बाहर निकाल देता है। इसकी जो क्वांटिटी है वो 50 ml है, और जिस भी स्कूटी या बाइक जिसके इंजन ऑयल की कैपेसिटी 0.5 to 1.5 लीटर है उसके लिए ये सफिशिएंट है। तो सबसे पहले इंजन को ऑफ कर लेना है, और इंजन को ऑफ करने के बाद जो फ्लश है इसको इंजन में डाल देना है। इंजन ऑयल फ्लश को इंजन ऑयल में डालने के बाद अब हमें इंजन को स्टार्ट करना है। और इंजन को स्टार्ट करने के बाद जो इसका आरपीएम होता है या जो एक्सीलरेटर होता है उसको इंक्रीज करते रहना है। और ये प्रोसेस हम 15 मिनट तक करेंगे। तो मैं स्टार्ट करता हूँ स्कूटर को। तो अभी टाइम हो रहा है 5:07। तो अभी से मैं इसको 15 मिनट तक ऐसे इंक्रीज करते रहना है एक्सीलरेटर को। तो अब 15 मिनट कंप्लीट हो गया। तो इसके बाद अब इंजन को ऑफ कर लेना है। और इंजन को ऑफ करने के बाद जो इसका इंजन ऑयल है उसको ड्रेन करना है। आरपीएम हम इसलिए इंक्रीज करते हैं क्योंकि आरपीएम इंक्रीज करने से जो इंजन ऑयल फ्लश जो होता है वो इंजन में पूरी तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, और इंजन ऑयल का जो फ्लो रेट होता है वो भी बढ़ जाता है।
इंजन ऑयल को ड्रेन करने के बाद ड्रेन बोल्ट को वापस इसमें लगा देना है। उसके बाद जो नया वाला इंजन ऑयल है इसको यहाँ फिलर कैप को रिमूव करके इसमें डालना है नया वाला इंजन ऑयल। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।